हेलो दोस्तों, गैजेट एंड टेक एडवाइस चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, ज़ोलो सालों बाद वापसी तो कर रही है और काफ़ी ज़ोरदार वापसी करने की पूरी तैयारी करके आई है। पहले उसने बजट स्मार्टफोन ज़ोलो एरा 4X लॉन्च किया। उसके साथ ही साथ ज़ोलो एरा 5X को भी अनाउंस कर दिया है कि जल्द ही ज़ोलो एरा 5X मार्केट में लॉन्च हो जाएगा, लेकिन उसके स्पेसिफिकेशंस कंपनी ने काफ़ी रिवील कर दिए हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे कि आखिर ज़ोलो एरा 5X के पूरे स्पेसिफिकेशंस क्या हैं और आखिर ये फ़ोन आपको खरीदना चाहिए या नहीं, इसका इंतज़ार करना चाहिए या नहीं, कि आखिर ये स्मार्टफोन आपको खरीदना चाहिए या नहीं जब भी ये मार्केट में लॉन्च होगा, क्योंकि अभी ज़ोलो ने इसकी कोई भी डेट अनाउंस नहीं की है कि आखिर ये किस तारीख में मार्केट में मिलना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो पूरी देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों हमारे चैनल गैजेट एंड टेक एडवाइस ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं ज़ोलो एरा 5X के स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो अगर डिस्प्ले की बात करें तो इसमें आपको डिस्प्ले मिलता है 5.7 इंच का 1440x720 पिक्सल्स का HD प्लस 18:9 2.5D कर्व्ड ग्लास वाला डिस्प्ले। साथ ही साथ आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन मिलता है। तो दोस्तों, डिस्प्ले कहा जाए तो बजट रेंज के हिसाब से काफ़ी अच्छा डिस्प्ले है, लेकिन साथ ही साथ ये एक नॉच डिस्प्ले नहीं है, जो कि आज के मार्केट के हिसाब से ट्रेंड है। सभी को चाहिए एक नॉच वाला डिस्प्ले और ज़ोलो एरा 5X में आपको 18:9 एस्पेक्ट रेशियो वाला डिस्प्ले मिलता है। नॉच वाला डिस्प्ले आपको इसमें नहीं मिल रहा, तो शायद ये आपको थोड़ी डिसअपॉइंटमेंट लग सकती है। इसके अलावा अगर प्रोसेसर की बात करें तो प्रोसेसर इसमें काफ़ी अच्छा दिया गया है, जो कि 10,000 के नीचे आज भी काफ़ी डिसेंट प्रोसेसर माना जाता है। वो है दोस्तों 2 GHz का क्वाड कोर मीडियाटेक हीलियो A20 12nm प्रोसेसर और साथ ही साथ आपको IMG पावर VR G ग्लास GPU मिलता है। तो देखा जाए तो प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है बजट रेंज के हिसाब से। यही प्रोसेसर आपको Xiaomi के और Lenovo के कुछ फ़ोन्स में देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको Asus और Infinix जैसे मोबाइल्स में भी देखने को मिल जाएगा। तो कहा जाए तो प्रोसेसर काफ़ी डिसेंट है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। साथ ही साथ आपको 3 GB की रैम और 32 GB की इंटरनल स्टोरेज मिलती है, जिसे आप बढ़ाकर 256 GB तक कर सकते हैं माइक्रो SD कार्ड के जरिए। इसके बाद अगर एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो इसमें आपको एंड्रॉयड 8.1 ओरियो मिलता है। साथ ही साथ इसमें आपको कस्टम UI स्टार OS 5.0 मिलता है। इसके अलावा अगर सिम की बात करें तो इसमें आपको डुअल सिम तो सपोर्ट मिलता ही है, लेकिन अभी कंपनी ने इस बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी है कि ये सिम स्लॉट आपका हाइब्रिड है या फिर आपको ट्रिपल स्लॉट मिलेगा, यानी कि 2 सिम और माइक्रो SD कार्ड अलग से आप लगा सकते हैं, या फिर एक माइक्रो SD कार्ड और एक सिम, या फिर 2 सिम लगा सकते हैं। तो इस बारे में अभी कंपनी ने कोई जानकारी नहीं दी है। उम्मीद हम यही करेंगे कि इसमें आपको डबल सिम के साथ साथ माइक्रो SD का स्लॉट मिले, क्योंकि हाइब्रिड सिम स्लॉट में आपको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है अगर आप 2 सिम का इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। इसके बाद अगर कैमरे की बात करें तो ज़ोलो की तरफ से कहना यही है, कैमरा ही इस फ़ोन की सबसे बड़ी खासियत है, क्योंकि ज़ोलो का कहना यही है कि ये एक बजट सेल्फी स्मार्टफोन है, जिसमें आपको 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है। साथ ही साथ LED फ्लैश भी मिलती है। इसके अलावा आपको AI यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्टूडियो मोड भी मिलता है। साथ ही साथ स्टूडियो लाइटनिंग मोड के साथ भी, जैसा कि आप आईफोन के नए फ़ोन्स में देख सकते हैं। तो कंपनी का यही कहना है कि ये सारे मोड्स आपको आईफोन जैसे ही मिलेंगे, लेकिन ये तो दोस्तों हम लोग को पता ही है कि क्वालिटी आखिर आईफोन जैसी तो नहीं होगी, लेकिन उम्मीद करते हैं कि इफ़ेक्ट्स आईफोन जैसे ही हों। तो अगर इफ़ेक्ट्स आपको आईफोन जैसे मिल रहे हैं बजट रेंज में, तो ये काफ़ी अच्छी बात कही जा सकती है। और रियर में भी आपको 13 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है f2.0 एपर्चर के साथ, और एक LED फ्लैश भी मिलती है आपको। और इसके अलावा इसमें आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिलता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि आपको बजट रेंज में फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल रहा है। साथ ही साथ इसमें फेस अनलॉक का भी फीचर है। तो इस तरीके से देखा जाए तो किसी किसी स्मार्टफोन्स में, बजट रेंज के स्मार्टफोन्स में, या तो आपको सिर्फ फेस अनलॉक का फीचर मिलता है तो आप फिंगरप्रिंट मिस करते हैं। इसमें आपको ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि आपको दोनों तरह के सिक्योरिटी फीचर मिल रहे हैं, फेस अनलॉक भी और फिंगरप्रिंट सेंसर भी। इसके अलावा इसमें आपको डुअल 4G VoLTE का सपोर्ट भी मिलता है, यानी कि आप एक साथ दोनों सिम पे ही 4G के सिम चला सकते हैं। और सबसे आखिर में अगर बैटरी की बात की जाए तो बैटरी आपको मिलती है 3000 mAh की। तो इसमें आपको, जैसा कि पहले ही बता चुके हैं, कि आपको एक HD डिस्प्ले मिलता है। तो 3000 mAh की बैटरी डिसेंट कही जा सकती है एक HD डिस्प्ले के लिए, लेकिन अगर 4000 mAh रहती तो ज़्यादा बेटर होता, क्योंकि बजट रेंज में काफ़ी ऐसे स्मार्टफोन हैं, चाहे Xiaomi के हों, चाहे Realme के हों, या फिर Asus के हों,
तो इन स्मार्टफोन्स में आपको 4000 mAh तक की बैटरी मिलती है। तो जोलो ने अभी इसके प्राइस के बारे में कोई भी अनाउंसमेंट नहीं की है और जैसे ही जोलो इसको लॉन्च करेगा मार्केट में उसी के साथ ही साथ प्राइस भी अनाउंस कर देगा। तो अगर स्पेसिफिकेशंस को देखा जाए तो उम्मीद यही करेंगे कि इसकी प्राइसिंग 7000 या 7500 के आसपास रखी जाए। ये काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन साबित हो सकता है क्योंकि इस प्राइस रेंज में पहले भी काफ़ी स्मार्टफोन्स हैं जो कि इस प्राइस रेंज में अपनी जगह मजबूत कर चुके हैं, जिनमें आपका Realme C1 हो चुका, साथ ही साथ Lenovo और Honor के भी स्मार्टफोन्स हैं जो कि इस प्राइस रेंज में काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशंस देते हैं, साथ ही साथ क्वालिटी भी देते हैं। तो उम्मीद यही की जाए कि जोलो प्राइसिंग को काफ़ी थोड़ा कम्पिटिटिव रखे तो ही वो मार्केट में सरवाइव कर पाएगा। और अगर जोलो इसको रखता है 6000 या 6500 में तो कहा जाए कि ये सारे मोबाइल्स को बीट कर सकता है इस प्राइस रेंज में, क्योंकि 6000 या 6500 की प्राइसिंग में कोई भी आपको 3 GB की रैम और फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ साथ Helio A20 प्रोसेसर तो नहीं देता है। Helio A22 प्रोसेसर के साथ अगर बात की जाए तो सबसे सस्ता स्मार्टफोन इस समय 8000 का ही है। देखा जाए तो अगर ये 7000 या 7500 भी रखता है इस स्मार्टफोन की कीमत तो भी काफ़ी अच्छी कही जा सकती है और ये स्मार्टफोन आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है। लेकिन अगर जोलो ने इसकी प्राइसिंग 9000 के आसपास रखी तो कहा जाएगी ये स्मार्टफोन काफ़ी ओवर प्राइस्ड हो गया है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों हमारे चैनल गैजेट एंड टेक टॉयज ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।